ये छोटा सा खिलौना असली में हेलीकॉप्टर आ जाएंगे मैं बताऊंगा, क्योंकि इसका नाम है ब्लैक हॉर्नेट है। ये इस दुनिया में सबसे एक माना हेलीकॉप्टर जाना है, आपको भी पता है। फिर ये हेलीकॉप्टर किसी भी देश को चला। इसकी खासियत है कि ये अंधेरे में और रात में भी बेस्ट क्वालिटी में वीडियो उतारता है और ये बेस्ट माना जाता है। आपको भी खरीदना है तो कमेंट में बताइए। इसका प्राइस है 1.5 करोड़।